झारसुगुड़ा पुलिस को बड़ सफलता मिली जबत होईछि विपुल परिमाणर कोडिन युक्त कफ सिरप मामला बड़माल पुलिस दुई अंतरराज्य निशा व्यापारी को गिरफ्त कर 23,640 बोतल कफ सिरप जबत कर सहित गोटे ट्रक क्रेटा कार और नगद 2,44,000 टंका जबत कर पुलिस। झारखंड चाईबासारू निशा चालाण होता झारसुगुड़ा जिला बड़माल निकट में तरेकेला निछाटिया स्थान धरला पुलिस। चालाणकारी पाखु गोटे आईफोन 16 सहित दुईटी मोबाइल जबत होईछि। गिरफ दुई अभियुक्त होउछन्ति बिहार औरंगाबाद मोहम्मद अहसान अहमद एवं पश्चिमबंग वर्धमान रिजवान अंसारी। गोटे टीम तांको वॉचफुल रखथिला और गोटे टीम तांकरा एंट्री और एग्जिट तांको क्लोज करले। तापरे और गोटे क्रेटा व्हीकल आसला। क्रेटा व्हीकल से हमरा कोरेक्स को से अनलोड करवा टाइम रे हमें तांको में देरलो। हमें इस प्रोसेस रे एंटायर प्रोसेस रे हमें सीज करलो 23,640 बॉटल्स ऑफ codeine-based कफ सिरप। तार अनुमानिक वैल्यू इन द मार्केट मोर देन 1 crore थिबो। हमें दो जनों को अरेस्ट करलो। मोहम्मद अहसान अहमद तांकर घर अच्छी बिहार। Then Rizwan Ansari, he is ड्राइवर ऑफ द ट्रक तांकर घर अच्छी वेस्ट बंगाल।